अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर साजेक्स और आज की इस वीडियो में हम LES, HP और लैशअप मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड का डिटेल्ड रिव्यू करने जा रहे हैं, जो कि है तो एक चाइनीज़ ब्रांड, बट अनलाइक अदर चाइनीज़ ब्रांड कीबोर्ड्स अपनी बिल्ड क्वालिटी और फीचर्स की वजह से वेल नोन ब्रांड्स के कीबोर्ड के साथ कंपेरेबल है। और यहाँ इसका सबसे अच्छा फीचर आई थिंक, स्पॉइलर अलर्ट, इसकी LED बैकलाइट है, जो कि आई थिंक रेजर कीबोर्ड के आइडेंटिकल लगती है। बट वीडियो शुरू करने से पहले अ बिग थैंक्स टू heaven.pk फॉर स्पॉन्सरिंग दिस वीडियो, जहां आप अ ह्यूज नंबर ऑफ कंप्यूटर हार्डवेयर इंक्लूडिंग दिस कीबोर्ड परचेज कर सकते हैं एट लोएस्ट प्राइस। सो गिव देम अ विजिट थ्रू लिंक इन वीडियो डिस्क्रिप्शन। तो सबसे पहले इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो कीबोर्ड अपनी प्राइस रेंज के दूसरे कीबोर्ड्स के कंपैरिजन में काफ़ी हैवी है, विद नाइस मेटेलिक प्लेट ऑन टॉप। रेस्ट ऑफ बॉडी प्लास्टिक की बनी है, जहां कॉर्नर्स पर रेड कलर दिया गया है जस्ट टू गिव सम एग्रेसिव गेमिंग लुक्स। जबकि बैक साइड पर 4 गुड क्वालिटी रबर फीट दिए गए हैं, जहां अपर रबर फीट को स्लाइटली एलिवेटेड रेड प्लास्टिक पर प्लेस्ड किया गया है। सो अगर आप कीबोर्ड को विदाउट हाइट एडजस्टमेंट भी यूज करते हैं तो फिर भी कीबोर्ड थोड़ा रेज्ड होगा, जो मैं समझता हूं प्रैक्टिकली इट विल बी मोर कंफर्टेबल टू यूज एज कंपेयर टू कंप्लीटली फ्लैट कीबोर्ड। स्टिल अगर आप बिल्कुल फ्लैट कीबोर्ड चाहते हैं तो आपके पास इस प्लास्टिक को रिमूव करने की कोई ऑप्शन नहीं अंटिल आप इसको तोड़ ना दें। और इसके अलावा हमारे पास 2 हाइट एडजस्टमेंट फीट विद सेम रबर ग्रिप्स दिए गए हैं, जो कीबोर्ड को इवन हायर एलिवेशन प्रोवाइड करते हैं। प्रैक्टिकली ड्यूरिंग यूज कीबोर्ड रिमेन कंफर्टेबल विद और विदाउट हाइट एडजस्टमेंट, प्लस कीबोर्ड अपनी जगह पर स्टिक रहता है, ऑल थैंक्स टू रबर फीट। टॉप ऑफ द कीबोर्ड पर 1.5 मीटर्स लॉन्ग फैब्रिक ब्रेडेड केबल विद USB 2.0 दी गई है, जो कि डबल कलर्स रेड एंड ब्लैक में है। और पर्सनली आई लाइक्ड इट एज नंबर 1 ये कीबोर्ड के कलर थीम के साथ मैच होने के अलावा पीसी केस के बैक साइड पर दूसरी केबल से इजीली डिफरेंशिएट की जा सकती है। सो एज ये कीबोर्ड फुल साइज विद 104 कीज है और इनमें ओटीमो ब्लू मैकेनिकल स्विचेस यूज किए गए हैं, जो टेक्टाइल फीडबैक के साथ क्लिकी साउंड और पुटुक पुटुक प्रोवाइड करते हैं। सो इनका ट्रेवल डिस्टेंस 4 मिलीमीटर होने के अलावा अनलाइक मेम्ब्रेन कीज एक्चुअली प्रेस करने के स्टार्ट में ही क्लिक कर जाती हैं, so making them faster and responsive. वेल कीबोर्ड पर डिफरेंट मल्टीमीडिया प्लस गेमिंग कीज G1 to G5 प्रेजेंट हैं, जो फंक्शन प्लस डिजायर्ड की प्रेस करने से एक्टिव होती हैं। बट ये गेमिंग कीज G1 to G5 मैक्रो सेटिंग्स के लिए बिल्कुल नहीं है, बल्कि प्रीसेट डिफरेंट गेम्स के लिहाज से कीज बैकलाइट सेट करती हैं और आप इनको रीएडजस्ट भी नहीं कर सकते। सो इससे पहले हम इस कीबोर्ड के अमेजिंग LED बैकलाइट इफेक्ट्स को देखें, जल्दी से इसके कीज की साउंड टेस्ट परफॉर्म करके देखते हैं। नाउ फॉर बैकलाइट। तो कीबोर्ड काफ़ी ज़्यादा बैकलाइट इफेक्ट्स के साथ आता है, जो फंक्शन प्लस पेज अप और पेज डाउन की से चेंज कर सकते हैं। बट एक्चुअल ग्लो की बात करूं तो ये ब्राइट, सैचुरेटेड और एक्सट्रीमली हाई क्वालिटी की लगती हैं, स्पेशली विद रेनबो वेव इफेक्ट, जो मेरे रेजर ब्लैक विडो कीबोर्ड के ऑलमोस्ट आइडेंटिकल लगती है। इसके अलावा आपको फंक्शन प्लस एरो अप और डाउन से ब्राइटनेस एडजस्टमेंट की ऑप्शन भी दी गई है, बट प्रैक्टिकली लोएस्ट एंड हाईएस्ट ब्राइटनेस में ज्यादा फर्क फील नहीं होता। स्टिल कीबोर्ड लुक्स अमेजिंग विद बैकलाइट इफेक्ट्स और मैं इसको 5 स्टार्स दूंगा। ओनली की जो बैकलाइट को रिस्पॉन्ड नहीं करती वो विंडोज की है, जो व्हेन डिसेबल्ड टर्न्स रेड और जब विंडोज की एक्टिव होगी तो देयर विल बी नो बैकलाइट। एंड एज सून एज टाइपिंग की बात करूं तो कीज आर इजी टू प्रेस विद नाइस रफ सरफेस ऑन द टॉप, वेयर एज की ट्रेवल डिस्टेंस भी सेटिस्फैक्ट्री है। एंड सेम गोज विद गेमिंग परफॉर्मेंस, जहां कीज आर अगेन रिस्पॉन्सिव विद मल्टी की रोल ओवर, मीन्स एक वक्त पर आप अगर मल्टीपल कीज भी प्रेस करते हैं तो सबका इफेक्ट रजिस्टर होगा। इसके अलावा की प्रेस एंड इफेक्ट में कोई डिले या लैग फील नहीं होता, जो मोस्ट चीप चाइनीज कीबोर्ड में इशू आता है। अनफॉर्चुनेटली कीबोर्ड के डिटेल्ड टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस तो मुझे कहीं नहीं मिले, बट प्रैक्टिकली आई एम सेटिस्फाइड। इसके अलावा लॉन्ग कीज लाइक लेफ्ट शिफ्ट एंड स्पेस बार के बोथ हैंड्स के ऊपर स्टेबिलिटी प्रोवाइड की गई है, जिसकी वजह से किसी किस्म की अननेसेसरी मूवमेंट फील नहीं होती।
तो ऑनेस्टली स्पीकिंग व्हाइल यूजिंग दिस कीबोर्ड ड्यूरिंग कम्पिटिटिव टाइटल्स मुझे कहीं ये नहीं लगा कि मैं एक अननोन ब्रांड का कीबोर्ड यूज़ कर रहा हूँ। स्टिल मैं ये समझता हूँ कि इस कीबोर्ड में थोड़े और फीचर्स लाइक सॉफ्टवेयर कंट्रोल और मैक्रोज की फंक्शन दे दिया जाता तो इट वुड बी परफेक्ट। तो दोस्तों ये कीबोर्ड आपको 4700 पाकिस्तानी रुपीस कॉस्ट करेगा, जिनके बाइंग लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर ऐड कर दिए हैं। एंड ऑनेस्टली स्पीकिंग तो इस प्राइस रेंज के अंदर ये कीबोर्ड बहुत से वेल नोन ब्रांड की प्रोडक्ट से भी सुपीरियर है इन टर्म्स ऑफ इट्स बिल्ड क्वालिटी एंड फीचर्स, स्पेशली एलईडी बैकलाइट। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपने पसंद की होगी, जिसके लिए इसको लाइक और शेयर करें और ऐसी मजीद वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। नेक्स्ट वीडियोस में दोबारा आप सबसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए खुदा हाफिज।